मौसम के बदलने के साथ ही जो पहली समस्या हमें फेस करनी पड़ती है वो है खांसी और जुकाम की समस्या। खांसी बच्चे, बूढ़े और जवान सभी को कभी भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स, खांसी और जुकाम की समस्या में बाहर की दवाइयों से ज्यादा घरेलू और आयुर्वेदिक नुस्खों को अपना करके इस समस्या को खत्म करना चाहिए, क्योंकि इन तरीकों का कोई नुकसान भी नहीं होता है और ये बहुत ही जल्दी आपको फायदा भी करती है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ ऐसी एक रेमेडी शेयर कर रही हूँ जिसको लेकर के आप अपनी सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या को जड़ से खत्म कर सकते हैं। ये दवा आप छोटे बच्चों से लेकर के बड़ी उम्र तक किसी को भी दे सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन प्रेस करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को जरूर दबाइए, जिससे मेरी आगे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको जाता रहे। तो इस दवा को तैयार करने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में 1 कप पानी डालेंगे। पानी को अच्छे तरीके से गर्म कर लेंगे। पानी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो सबसे पहले हम इसमें 3 छोटी इलायची डालेंगे। छोटी इलायची को आप इस तरह से खोल करके डाल सकते हैं या फिर इसको दरदरा कूट करके इसमें मिला सकते हैं। छोटी इलायची आपको बंदना, खांसी, कफ और जुकाम की समस्या में बहुत ही जल्दी आराम देती है। छोटी इलायची के बाद अगली चीज जो खांसी और कफ की समस्या में बहुत जल्दी आराम देती है वो है काली मिर्च। यहाँ पर मैंने 10 से 12 काली मिर्च के दाने लिए हैं। इनको हल्का दरदरा कूट करके इस पानी में मिला दीजिए। सर्दी, जुकाम और खांसी होने पर काली मिर्च के सेवन से तेजी से फायदा होता है। काली मिर्च के बाद हम इसमें डालेंगे लगभग 3 से 4 लौंग के दाने। लौंग को आप अच्छे से कूट लीजिए और इस पानी में मिला दीजिए। लौंग सभी के घर में बहुत ही आराम से मिल जाती है। जब भी आपको खांसी हो, लौंग का इस्तेमाल जरूर करिए। लौंग में एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं जो कि खांसी और खांसी की वजह से गले में पैदा होने वाले दर्द से आपको आराम दिलाते हैं। साथ ही ये छाती में जमे कफ और बलगम को भी खत्म करता है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी इलायची, जिसको मोटी इलायची भी कहते हैं। मोटी इलायची खांसी और सांस संबंधी समस्याओं में बहुत आराम देती है। अगली चीज जो हम इसमें ऐड करेंगे जो कि आपको सर्दी, खांसी की समस्या में तुरंत आराम देती है वो है ये सौंठ। ये सौंठ का टुकड़ा आपको सूखे मसालों में आराम से मिल जाता है और हर घर में ये अवेलेबल होता है। वैसे तो इसके बजाय आप अदरक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जब अदरक को सुखा करके सौंठ बनाई जाती है तो उसका जो फायदे हैं वो कई गुना बढ़ जाते हैं। तो अदरक के मुकाबले अगर आप सौंठ का इस्तेमाल करेंगे तो इससे आपको सर्दी, खांसी और जुकाम में जल्दी आराम मिलेगा। इसके बाद अगली चीज जो हम इसमें ऐड करेंगे वो है आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो कि आपको खांसी, जुकाम, सीने में जकड़न और गले में खराश जैसी समस्याओं से छुटकारा दिलाते हैं। अजवाइन आपको सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी दोनों में आराम देती है। इसके बाद अगली चीज जो हम इसमें ऐड करेंगे वो है 4 से 5 सूखा आंवला के दाने। सूखा आंवला में विटामिन सी और भरपूर एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि आपको सांस से संबंधित परेशानियों में आराम देते हैं। ये आपको सर्दी, खांसी और गले के दर्द में आराम करता है और आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। अगली जो चीज आपके गले के इन्फेक्शंस को खत्म करती है और आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करती है वो है हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर हम 1/4 टीस्पून यानी 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर इसमें ऐड कर रहे हैं। ये आपकी गले से संबंधित सभी परेशानियों को खत्म करती है। ये एंटीबायोटिक होती है जो कि गले में दर्द, खराश, खांसी, जमा हुआ कफ और टॉन्सिल्स जैसी बीमारी को भी बहुत ही जल्दी खत्म कर देती है। हल्दी के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा टुकड़ा गुड़ का। तो यहाँ पर मैंने एक गुड़ का टुकड़ा ले लिया है। इसको आप अच्छे से पीस लीजिए और इस पानी में मिला दीजिए। गुड़ का इस्तेमाल करने से गले की खराश, गले में जलन और छाती में जमा कफ में आराम मिलता है। लेकिन अगर आपको डायबिटीज की समस्या है तो आप गुड़ को अवॉइड करें, इसमें गुड़ ना मिलाएं। गुड़ की बजाय आप ऑर्गेनिक हनी ले सकते हैं, वो डायबिटीज के मरीजों के लिए ज्यादा सेफ रहता है। लेकिन शहद को आप ये रेमेडी तैयार हो जाने के बाद और ठंडा हो जाने के बाद ही इस्तेमाल करें। गर्म पानी में शहद को ना मिलाएं। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला करके हम इस पानी को लगभग आधा रह जाने तक पकाएंगे। तो आप इसको मीडियम फ्लेम पर पकाइए और लगभग आधा रह जाने तक आप इसको इसी तरह से चलाते रहिए। इसे गैस से उतार लीजिए और बिल्कुल ठंडा कर लीजिए। ठंडा होने के बाद इसको आप किसी कांच के बर्तन में स्टोर करके रखिए। इसे आप रेफ्रिजरेटर में 3 से 4 दिन तक आराम से बना करके स्टोर कर सकते हैं। और जब भी आपको इसे लेना हो, इसे कुछ देर पहले फ्रिज से बाहर निकाल करके रखें और हो सके तो हल्का गुनगुना करके इसको लें। छोटे बच्चों को आप दिन में 3 बार इसे 1-1 चम्मच दे सकते हैं और बड़े लोग इसको दिन में 3 बार 2 बड़े चम्मच ले सकते हैं। 3 से 4 दिन के अंदर ही आपको खांसी और गले की समस्याओं में आराम आ जाएगा। ये दवा बिल्कुल सेफ है, इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है और बच्चों से लेकर के किसी भी उम्र तक के
के लोगों को आप ये दवा बहुत ही आराम से दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, खांसी जुकाम की समस्या में बाहर की दवाइयों को अवॉइड करिए और घर में अवेलेबल इन आयुर्वेदिक चीजों का इस्तेमाल करके आप खांसी की समस्या को बहुत ही आराम से खत्म कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको आज की मेरी वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक का बटन जरूर दबाइए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।